सिर्फ एक छोटी सी गलती और पूरा डेटा हमेशा के लिए डिलीट हो सकता है। ये Seagate 1 TB हार्ड डिस्क हमारे पास रिकवरी के लिए आई थी। क्या बात कर रहे हैं? कस्टमर ने बताया कि हार्ड डिस्क से क्लिकिंग साउंड आ रही थी, लेकिन उससे पहले किसी लोकल रिकवरी शॉप ने बिना क्लीन रूम के हार्ड डिस्क खोल खत्म। जब हमने क्लीन लैब में इसे चेक किया तो प्लेटर पर स्क्रैच डैमेज मिला। जब हमने क्लीन लैब में इसे चेक किया तो आप देख सकते हैं प्लेटर पर स्क्रैच डैमेज मिला। हार्ड डिस्क को ओपन प्लेस में खोलने से डस्ट पार्टिकल्स प्लेटर को डैमेज कर देते हैं और डेटा रिकवरी बहुत मुश्किल हो जाती है। इसलिए कभी भी क्लिकिंग हार्ड डिस्क को किसी इनएक्सपीरियंस व्यक्ति के पास मत दीजिए। प्रोफेशनल रिकवरी के लिए कांटेक्ट करें सिर्फ उस्मान डेटा रिकवरी लैब, गुलबर्गा, कर्नाटका।